Today we will try to know the physical properties of mineral gypsum. Chemical composition of gypsum is, it is a hydrated calcium sulfate, CaSO4 and 2 times H2O. And when we see the crystal system, it is also monoclinic. You have seen that dialect was falling in the monoclinic system. This gypsum has also a monoclinic system. I have told you that out of 7 crystallographic systems, one of the system is monoclinic. When we differentiate this monoclinic system to others, this monoclinic system has 3 unequal vectors A, B and C. So form of this gypsum has a laminated form, fibrous type of form, mass and sometimes crystalline. That means when we see the laminated type of sheets, when we see the sheets just like in mineral mica, similarly laminated sheets you have seen, same is the form of this gypsum where we get the laminated sheets or fibrous sometime. It may be massive, rough and irregular surfaces, crystalline, sometimes smooth surfaces. Color, when we see the color of gypsum, it sometimes shows colorless color, white color, sometimes it is available in gray, also in brown, pink, red. These are the different colors by which we can identify the mineral gypsum. So these are the different colors of gypsum. Cleavage, it has a perfect basal cleavage. I have already told you what is a perfect cleavage. Luster, vitreous to subvitreous luster, sometimes dull. Luster is a shining property. Vitreous is shining like gloss. Subvitreous is somehow shaded gloss. Streak is the color of a mineral when it changes into its powder form. When mineral is changed into its powder form, the property is known as streak, which is red, means the color of powder of mineral gypsum is white. So fracture is uneven. I have told you what is an uneven fracture, where when we break the mineral gypsum, it breaks into pieces. The pieces, surfaces of these pieces or edges shows uneven fracture, means rough and irregular surfaces. Hardness of this gypsum is 2 and specific gravity is 2.3 to 2.4. So as per the Mohs scale of hardness, gypsum is at the second number as per the scale, that is 2. Specific gravity is determined with the help of Joly's and Walker's balance. So the specific gravity after determination, the gypsum has 2.3 to 2.4 specific gravity. As you know that gypsum ki jo mukhtalif properties hai, in properties ki buniyad pe hum कभी कभार या अक्सर जब हम फील्ड में जाते हैं तो वहाँ पे मिनरल की आइडेंटिफिकेशन के लिए इन प्रॉपर्टीज़ को जानना लाजिम है, ताकि इन्हीं के बुनियाद पे हम ये आइडेंटिफाई करेंगे, डिटरमाइन करेंगे कि कौन सा मिनरल है। क्योंकि जब हमारे पास इन प्रॉपर्टीज़ की जानकारी होगी कि जिप्सम की किस कौन कौन सी प्रॉपर्टी क्या क्या दिखा रही है, क्या क्या रिप्रेजेंट कर रही है, तो उस बुनियाद पे हम बताएंगे ये जिप्सम मिनरल है। अगर हमारे पास ऐसा मिनरल सैंपल होगा जिसमें हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फेट होगा, क्रिस्टल सिस्टम जिसका मोनोक्लिनिक होगा, जो फॉर्म हम देखेंगे तो लेमिनेटेड टाइप ऑफ फॉर्म, लेमिनेशन शीट्स जैसे निकलेंगे जब हम इसकी फॉर्म देखेंगे, या इस तरह की
फॉर्म लैमिनेटेड होगी, एक शीट के ऊपर एक इस तरह का मिनरल होगा, जिस तरह हमें दिखेगा कि इसमें लैमिनेटेड टाइप ऑफ जो है स्ट्रक्चर है, तो हम कहेंगे कि ये जिप्सम है फॉर्म, एज व्हेन वी सी द प्रॉपर्टी फॉर्म। इसी तरह फाइबरस, जैसे कभी कभार हम देखेंगे इसमें फाइबर जैसे धागे जैसे निकल रहे हैं, या मैस्यू टाइप का रफ इरेगुलर सरफेस कहीं दिखेगी, क्रिस्टलाइन होगी, स्मूथ सरफेस होगी। और जब हम कलर की बुनियाद पे, जब हम जिप्सम का कलर देखते हैं, इसका कलर जो है कलरलेस है, कभी वाइट कलर में भी जिप्सम हमें अवेलेबल होता है, ग्रे में भी, ब्राउन, पिंक और रेड, बहुत सारे कलर्स हैं जो जिनमें जिप्सम अवेलेबल होता है। इसी तरह से जब हम क्लीवेज की बात करेंगे, इसकी परफेक्ट क्लीवेज है, यानी नेचुरल ब्रेकिंग जब हो जाती है इसकी, नेचुरली जब ये ब्रेक हो जाता है जिप्सम, तो किसी भी नेचुरल फिनोमेना की वजह से, तो इसमें जो क्लीवेज रहती है उसको हम परफेक्ट क्लीवेज। परफेक्ट क्लीवेज क्या होती है, इसके जो सरफेस होते हैं वो फ्लैट होते हैं। अगर हमारे पास बड़ा जिप्सम का एक सैंपल है तो छोटे छोटे पीसेस भी वो इसी शक्ल के होंगे, यानी इसके जिस तरह इसमें फ्लैट सरफेसेस थे, इसी तरह से इसमें भी फ्लैट सरफेसेस आएंगे, उसको हम परफेक्ट क्लीवेज कहते हैं। लस्टर प्रॉपर्टी, चूंकि आप जानते ही हैं, लस्टर एक शाइनिंग प्रॉपर्टी होती है मिनरल की, यहाँ पे जिप्सम की जो लस्टर प्रॉपर्टी है वो विट्रियस है। विट्रियस मीनिंग शाइनिंग लाइक गिलास, गिलास की तरह चमकने वाला, या सब विट्रियस कहीं, जो जब गिलास में कभी थोड़ा धुंध पड़ जाता है, शेड जैसी दिखाई दे रही है, कम जैसे गिलास से दिखाई दे रही है, विंडो गिलास से, तो उस तरह के लस्टर को सब विट्रियस कहते हैं। कभी कभी कभार डल होता है, अर्थी टाइप, पूरा जो शाइनिंग, पूरी शाइनिंग नहीं दिख रही है, इस तरह का जो लस्टर अवेलेबल है जिप्सम में, यानी जिप्सम इस तरह के लस्टर दिखा रहा है, शाइनिंग प्रॉपर्टीज दिखा रहा है। इसी तरह से जब हम सिट्री की बात करेंगे, मैंने आपको बताया सिट्रिक एक ऐसी प्रॉपर्टी है, जब हम मिनरल को पाउडर फॉर्म में लाएंगे तो फिर उस पाउडर का कलर क्या होगा, अगर हम जिप्सम को पीस के क्रश करके फिर पीसेंगे, फिर उसको पाउडर फॉर्म में चेंज करेंगे, तब हमें वाइट कलर जिप्सम का नजर आएगा कलर। इसी तरह से हार्डनेस, जो एज पर द मोहोज स्केल, मोहोज ने जो स्केल दिए है हार्डनेस की, उसके मुताबिक जिप्सम की जो हार्डनेस है वो 2 है। इसी तरह स्पेसिफिक ग्रेविटी, जब हमने वॉकर्स बैलेंस की जरिए या जॉलीज बैलेंस के जरिए मालूम किया है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी जिप्सम की क्या है, वो 2.3 से लेके 2.4 तक है। ये प्रॉपर्टीज, इन्हीं के आधार पे हम आइडेंटिफाई मिनरल को कर सकते हैं, जिप्सम मिनरल को या बाकी मिनरल को, जिनकी प्रॉपर्टीज अलग अलग होती है हर एक मिनरल की। अब लेकिन एक खास बात ये भी है, इन ये जो कुछ रेंज में 1-2 हार्डनेस के रेंज में आते हैं मिनरल्स, इनके कुछ प्रॉपर्टीज मिली जुली रहती है, जैसे फ्रैक्चर अनइवन है, यहाँ पे वाइड भी है, परफेक्ट क्लीवेज भी है, ये 2-3 चीज़ें तकरीबन इसलिए मिलती जुलती है क्योंकि इनकी जो हार्डनेस वो क्लोज होती है। इन्हीं प्रॉपर्टीज़ के बुनियाद पर हम जिप्सम की किसी भी सैंपल को आइडेंटिफाई कर सकते हैं।